बरगढ़ जिला बरपाली पुलिस को मिली बड़ सफलता। विपुल परिमाणर बेआईन कफ सिरप और नाइट्रोजेन निशा टैबलेट जबत करिछि। दीर्घ दिन धरी बरगढ़ जिलार विभिन्न अंचल में बेआईन निशा औषध और कफ सिरप बिक्री होउथबार अभियोग होउथला। सूचना पाई पुलिस विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ करी 4 निशा बेपारी को गिरफ्त करिछि। सेमानकठारु एक महिंद्रा टीयूवी, एक स्कॉर्पियो गाड़ी समेत 3360 बोतल बेआईन कफ सिरप, 80टी नाइट्रोजेन टैबलेट और 4टी दामी मोबाइल जबत करिछि पुलिस। गिरफ अभियुक्त मानक विरोध में बरगढ़ और सोहेला थाना 12 रु अधिक मामला थिबा बरगढ़ एसपी पद्मिनी साहू सूचना दैछन्ति। गोटे टीयूवी थिला जार नंबर ओडी 0390170, गोटे स्कॉर्पियो थिला जार नंबर ओडी 02G1457। भर 4 जन आमको धरा पड़ते। जड़े से जो अक्यूज्ड अच्छी चूड़ामणि सेट करके चूड़ामणि सेट्र विशेष कर कफ सिरप और अडल्ट्रेशन ऑफ कफ सिरप रिलेटेड बहुत गुड़े केस अच्छी बरगढ़ सोहेला और सदर थाना किसी केस महासमुद्र अच्छी आउ जड़े जो कान्हा सेट अच्छी तार ना भी केस अच्छी। अधिक सूचना देवाई बर्तमान आम सहित जोड़ी होती व्योमकेश कर और व्योमकेश ये गोटे पुलिस को एठी भी बरगढ़ जिला पुलिस को कहुपर गोटे बड़ सफलता। कारण जितेबाला आम देखुचे कोरोना नहीं कि टिके पुलिस अधिक चलचंचल कि भाव में अधिक सेपटे अधिक तार दायित्व देखौछि। से समय अपराधिक कार्यकलाप कोना कोठी बढ़ुचे किंतु या सत्वे भी गोटे बड़ सफलता कहुपर जो विपुल परिमाण बेआईन कफ सिरप जबत होउछि, नाइट्रोजेन निशा टैबलेट जबत करा जाउछि एवं ता सहित दामी मोबाइल गाड़ी विभिन्न जिनस जबत करा जाउछि। तेणु कौन अधिक तथ्य रहुछि ये नहीं कि चेर केते दूर लंबी यार देखो निश्चित भाव में जो कोरोना को चलते समय कांड जो निश्चित भाव में दुखद घटना बरगढ़ बर्तमान जो हिसाब से काया विस्तार कर लगी फरेस्ट माफिया मैंने बाहर पड़ोसी राज्य छत्तीसगढ़ माने कफ सिरप गुड़िक आनी व्यवसाय कर बहुत मालामाल जहाँ देखा मिलूँ गोटे गोटे करेक्ट बोतल दाम हूँ कफ सिरप बोतल दाम हूँ 300 टंका। 300 टंका देकर जो मैंने अच्छा निशापुर से करेक्ट किणुंट कथा रोचे पुलिस प्रशासन निश्चित भाव में तत्परता देखी जो हिसाब से निश्चित भाव में व्योमकेश आपणकर स्वर स्पष्ट होनी निश्चित भाव में नजर रखी था खबर पर आम परवर्ती बुलेटिन आसवाक चेष्टा करूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। व्योमकेश कर थिले बरगढ़ आम सहित जोड़ी होते फोन।